प्रशासक के पास भी समय नहीं है लोगों से मिलने का, और हमारा न्यूज़ चैनल के पास एक टाइम का भी वक्त नहीं है कि वो जिम्मेदार लोगों से पूछ सके कि भाई चल क्या रहा है, गलती किसकी है, कार्रवाई किस पे हुई नहीं हुई। सुनने में तो ये आ रहा है कि जिस डॉक्टर ने कफ सिरप लिखा था उसको ही गिरफ्तार कर लिया गया है इनिशियल वे में, बट बाद में पता चला कि चेन्नई का एक जो मालिक है वो भी गिरफ्तार हुआ है इस चीज़ को लेके। ऐसे समाज हम कैसे बना पाए?